हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे मिनी व्लॉग में। और हम अभी साइड पे पहुंच चुके हैं। अभी कमलेश भाई हमारे कपड़े बदल रहे हैं और रेहान भाई वो बैठा है, वो मोबाइल चला रहे हैं, वो अपनी बैटरी चार्ज कर रहे हैं मोबाइल से। ओके भाई। और एक अभी भाई गया है हमारा, आ रहा है। आज हम लोग 4 जने हैं और कल हमने डाली थी यहाँ से ये वाली लाइन 8 इंची का पाइप, वहाँ चैम्बर बनाए थे 2, यहाँ पे छोड़ा है हमने पाइप। आज यहाँ से वहाँ डालना है हमें पाइप 8 इंची का मोटा पाइप। यहाँ गए हमारे अमन भाई गुटखा खाते हुए। ये हमारे कमलेश भाई हैं। ए कमले क्या कर था, नहीं कपड़ा पहना था नहीं भाई जी। अभी हमारे चैम्बर में बिल्ली घुस चुकी है, अभी देखते हैं वो क्या कर रही है, अंदर क्या ढूंढ रही है। यहाँ से देखते हैं। दिखेगी यहाँ से, नहीं दिखेगी। दिख गई बिल्ली अंदर। वो बैठी है अंदर बिल्ली। भाई भाई निकल के, भाई निकल गई उधर को आपके। अबे जा कैसे नहीं गई है। ये निकल के भागी। चुकी है, ये मसाला नाप रहे हैं अभी। आज इसके सीवर डालते हैं। आज हम 3 जने हैं, एक ही हमारे कमलेश भाई हैं, एक ही है हमारे रियान भाई। तो आज हम 3 जने इसकी सीवर डालेंगे। देखते हैं पड़ती है नहीं पड़ती। आज पूरे दिन में 4 गट्टों का मसाला बनाना है हमें। अभी इतना मसाला नभा चुके हैं हम। रियान भाई कह रहे हैं हमारे आज भी नहीं पड़ेगी सीवर। और रेता भी बहुत दूर पड़ा है वहाँ पे। रेता भी बहुत दूर पड़ा है, तो वहाँ से लाने में हालत ख़राब हो जाएगी आज। तो रियान भाई नहीं पड़ेगी आज सीवर। रेता देखते हैं, जेसीपी से कहते हैं। अभी जेसीपी वाला उठा के डाल देगा। क्यों कमलेश? हाँ, जेसीपी से पड़वा लेते हैं क्या? ठीक है। जेसीपी से रेता पड़वा। देखते रहिए गाइस, अभी डालते हैं सीवर। 8 इंची का पाइप पड़ेगा यहाँ से पूरा। गाइस जी जेसीबी माल डाल चुकी है अभी यहाँ पे रेता। अब चल रही है तैयारी सीवर की। रियान भाई खुश हो गए। अब मसाले की तैयारी हो रही है और रियान भाई हमारे अब खुश हो चुके हैं। आज पड़ जाएगी इंशाल्लाह पड़ जाएगी शाम तक आज। अब मसाला बनाते हैं गाइस, फिर आपको दिखाते हैं। सीवर डालते हैं अब, शाम तक पड़ जाएगी आज। और यहाँ पे सीमेंट डालते हुए राहिल भाई हमारे। काफी सारा मसाला है, आज हवा टाइट हो जाएगी हमारी। जने 3 है, वो भी शाम तक निपटाना ही है इसको, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं। और ये हमारा 8 इंची का पाइप रखा है, ये इस गड्ढे के अंदर आएगा पूरा और ये मसाले से पैक होएगा। 4 गट्टों का हो चुका है। गट्टों को बिल्कुल नेस्त तो नाबूद कर रहे हैं हम। किसी काम का, किसी यूज का नहीं छोड़ रहे हैं। तो गाइस ये लाइन डाल चुके हैं नीचे में। गाइस जी हमने पाइप डाल दिया है और अब पानी डाल के चेक कर रहे हैं ढाल। गाइस पानी डाल चुका है अभी देखते हैं कितनी देर में आता है यहाँ पे पानी। बना ले भाई। भाई अरे आया ही नहीं है अभी तक। आ गया आ गया। बढ़िया है एकदम पानी। सही है। सारा पानी निकल गया। सही है, पाइप सही है। सही है। ओके बाय भैया। पाइप डाल दिया, अब मसाले में पानी डालते हैं गाइस।
ये बना चुके हैं केक। अब केक को काटेंगे, इसमें पानी डालते हैं। चलो कमलेश भाई पानी लगाओ। चलो पाइप तू ही ला सकता, पसीने गीला हो जाएगा। पानी समझ ले, अभी बारिश नहीं पड़ रही। ला सकता ऊपर आगा इनके बिहारियों के पास पाइप, वो वाला काला वाला पाइप। तू जा गिरा दिया, मैं उठा जा लिया कोई नहीं है। तुझे पता मैं मारूंगा रेपट से। तो अपनी भाषा में बोलना ना, जल्दी जाओ फटाफट। ऐसा लग रहा है लिंटर डालने की तैयारी कर रहे हैं हम, हैं? बहुत सारा मसाला है ये। हाँ। तो गाइस तैयारी हो चुकी है। पहली परात ध्यान भाई के सर पे। यहाँ से रे, यहाँ से। कहाँ से डालोगे? यहाँ से वहाँ से? यहाँ से स्टार्ट करो डालना पहले। ये कमलेश भाई हमारे मसाला बनाते हुए सिंगापुरी जूते पहन के, और ये पहली परात डालते हुए। डालो बिस्मिल्लाह पड़ गया। अब हम इसे करने से स्टार्ट करेंगे। भाई आधा मसाला डल चुका है हमारा आधी सीवर पे। मसाला भी ख़त्म हो गया हमारा आधा। अभी खाली नीचे ही नीचे डाल रहे हैं मसाला। अभी दोबारा ऊपर से डालते पाएंगे। अभी तो आधी सीवर बाकी है और मसाला हमारा अभी से ही आधा ख़त्म हो गया, खाली नीचे नीचे डालने में। अभी पूरी सीवर डालने के लिए अभी हमें और मसाला बनाना पड़ेगा लगता है, क्योंकि इस लाइन बहुत बड़ी है। 50 फीट की लाइन है, ऊपर से 8 इंची का पाइप है। ये देखो अभी आधा पाइप ही पड़ा है और मसाला आधा ख़त्म हो गया। अभी यहाँ से भी हमारा पाइप जाएगा, यहाँ से चैम्बर बनेगा, यहाँ से सीधा पाइप वहाँ निकलेगा। ऊपर से लाइनें उतरेंगी, इसमें जोड़ती रहेंगी, चैम्बर बन के सारा पानी इधर ही आएगा। भूख लगा था नहीं? तो खाना क्यों नहीं खा रहे हो? खाना खाएंगे। कमलेश ने पहन रखे हैं आज सिंगापुरी जूते। हमने पहन रखे हैं दानी जैन के बाल, दानी जैन की टोपी। कमलेश भाई मजा आ रहा है ना मसाला बनाते हुए? चल खा बाल्टी में डाल ले। लाहौर भाई कल की छुट्टी है, फिर अब आज ही कर लो मेहनत। तो गाइस अभी लाइन पे मसाला डाल दिया है हमने, और अभी पाइप जोड़ रहे हैं। ये सीपीवीसी की एक लाइन डालनी है इसमें, यहाँ से उधर छोड़नी है लाइन सीपीवीसी की, इसी मसाले में दबानी है। और इस पर देख सकते हैं हमने नीचे नीचे मसाला भर दिया है इसमें आधा आधा। अब इसको ऊपर तलक का पूरा पैक करेंगे, लेवल तलक का। ये हमारे कमलेश भाई अभी पाइप जोड़ रहे हैं, सीपीवीसी की लाइन डाल रहे हैं। ये लाइन हम गट्टे में दबवा देंगे ना, नहीं तो अगर हम गट्टे में नहीं दबवाएंगे तो ये हमें कटिंग करनी पड़ेगी वॉल पे, फिर कटिंग करके लेके जानी पड़ेगी, काफ़ी मेहनत पड़ जाएगी। इससे बढ़िया इसको हम गट्टे में दबा देंगे तो हमारी लाइन भी सेफ हो जाएगी और बढ़िया भी हो जाएगी। इससे हम यहाँ पे पॉइंट देंगे, इधर यहाँ पे प्लांटर आएंगे लाइन से, इस वाली लाइन से हम अपनी पॉइंट देंगे इधर। हाँ बस यहीं छोड़ दो, इसके लेवल पे छोड़ दो, आगे बढ़ा के ईटा हटा दो। अब तो ये जाम हो गई होगी लाइन। यहाँ पे एक एल्बो मार के ऊपर को खड़ा करके छोड़ दो बस। यहाँ पे भी वहाँ पे भी। हाँ दोनों तरफ एल्बो मार के ऊपर को खड़ा करके छोड़ दो। कमलेश 2-2 फीट के 2 टुकड़े काट लो, 2-2 फीट के 2 टुकड़े काट लो, और दोनों में एल्बो लगा के खड़े कर दो। ऐसा करते हैं ना, इसमें पच्चर डालते हैं साइडों से, याली साइड से पच्चर डाल के
इस साइड से फर में लगा देंगे खड़े करके, चकोर बना देंगे इसको। हमारा मसाला भी कम लगेगा, टाइम भी कम लगेगा। देखते रहिए गाइस, आगे हमारे ब्लॉग में बने रहिए। लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। है कमलेश भाई? लाइक करें, चैनल को बोल दो। लाइक करें जरूर भैया। और कुछ भी बोल दो। लाइक करें। लाइक करें खाली बस। लाइक करें। गाइस अभी इसमें कमलेश भाई ने हमारा माल डाल दिया है आधा। अभी ड्रेसिंग कर रहे हैं हमारे कमलेश भाई इसको चिकना करके। देखिए कमलेश भाई के हमारे, ये कमलेश भाई। कैसा लग रहा है कमलेश भाई? अब थोड़ा आराम मिला नहीं मिला? कुछ बोलोगे कमलेश भाई? हेलो गाइस, लाइक देना। हेलो। कमलेश भाई कह रहे हैं हेलो गाइस, लाइक देना। हेलो। सही है। तो गाइस अभी हमने ये वाली लाइन डाल दी है, मैं आपको दिखाता हूँ। हमने पूरी पैक कर दी, चेम्बर भी आधा बना दिया है। ये देखिए लाइन पूरी डाल दी हमने, पैक कर दी पूरी। और अभी कमलेश और रिहान गए हैं मुँह हाथ धोने, कपड़े बदलने हैं। मैं मुँह धो के आ गया हूँ। अब हमारे जाने का टाइम हो गया। इसके अंदर के भी फिटिंग करनी है। अभी जब तक का पूरे बाथरूम नहीं बन जाते, मैं दिखाऊंगा आपको हम कैसे काम करते हैं गाइस। इसके अंदर सारे ऑटोमेटिक सेंसर हैं। और आपको अगर हमारी वीडियो देखनी है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। थैंक यू।